कहाँ है नाम दुकान पे? आप ये बैठते हैं दुकान पे, इनकी दुकान है। हाँ सर, मैं यहाँ से वापस जा रहा था अपने घर तरफ, तो यहाँ देखा मैंने 2-3 लोग घर के बगल में ही, उनके रिश्तेदार हैं, जो मकान मालिक हैं, जो भी हैं, वो खड़े थे। बोले भैया धुआं निकल रहा है। तो हम लोग रुक गए, यहाँ पे 2-3 लोग थे। तो इतने में देखे हमने भी धुआं निकल रहा है, तो ताला वाला तोड़ने की कोशिश की, तो ताला नहीं टूटा। पीछे से हम अंदर घुसने की कोशिश की, तो वहाँ गेट था, वो भी तोड़े। तो वहाँ से अंदर गए, तो वहाँ लोहे का गेट लगा हुआ था, उससे भी कुछ नहीं हुआ। तो हमने ताला वाला तोड़े। इतनी देर में इनके रिश्तेदारों को फ़ोन लगाया, मैंने अपने भांजे को फ़ोन लगाया, मेरा भांजा है। ये सर किसकी दुकान है? ये परसवानी जी की दुकान है, उन्हीं की दुकान है, वो हमारे रिलेशन में है। उनको फ़ोन लगाया तो वो फिर तुरंत आए। इतनी देर में फायर ब्रिगेड भी आ गई और आग को कंट्रोल कर लिया गया। अच्छा सर, कम से कम कितना नुकसान हुआ होगा? ये कम से कम नहीं भी नहीं तो 6 से 7 लाख रुपए का नुकसान हुआ है इसमें।